औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 30 तारीख 12वां महीना 2024 अल्हम्दुलिल्लाह ज़ुबैर भाई के पास आए वीआईपी कलेक्शन 2025 के लिए वीआईपी ऑफ़र और 2024 के एंड में आखिरी धमाका। तो शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करते हैं। दोस्तों तो इंतजार की घड़ियां खत्म, तो 2024 के एंड में धमाका ऑफर आज आया हूं ज़ुबैर भाई के पास। माशाल्लाह कमांडो ब्रांड में वीआईपी हाथ का खस्सी लाजवाब बच्चा। दोस्तों तैयार होने की जरूरत ही नहीं है, तैयार मिल रहा है। दोस्तों दांतों में कितना है ज़ुबैर भाई? दांतों में अभी 4 हो रहा है। दांतों में 4 हो रहा है माशाल्लाह। दोस्तों अभी तो इसका जिस्म उठने हुए हैं, पड़े हुए हैं, तो ऐसा बनेगा कि दिल खुश हो जाएगा। तो ज़ुबैर भाई आज आपके पास समझो 2024 के एंड में इंशाल्लाह कल परसों 2025 शुरू हो जाएगा, वो ऑफर बताएं कि दिल खुश हो जाए। अख्तर भाई आप आए हो आपकी मोहब्बत में। वैसे तो ऐसे बकरों के लोग कौन लगाते हैं? जी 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 जी, ये प्रिंट ऐसे माशाल्लाह नसीब से आते हैं, ऐसे अजरक प्रिंट। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये अगर फार्म पे होता 1.5 लाख रुपए से कम नहीं मिलता। मैं इसकी आज इंशाल्लाह यकीन करो दोस्तों 75,000 में ये बकरा आपको मिल रहा है। ये बिल्कुल दूर नहीं छोड़ें, बिल्कुल अकाउंट नंबर मंगाएं और ये ज़ुबैर भाई से कमांडो ब्रांड में बकरा मंगाए। दोस्तों लाजवाब ब्रांड में आखिरी एंड कर दिया 2024 में, तो बिल्कुल एंड कर दिया ज़ुबैर भाई ने। लाजवाब चीज़ है, खस्सी हाथ का 75,000 में, और ये छोटा बच्चा नहीं है दोस्तों, बड़ा बीडर जैसा बकरा खस्सी है समझो माशाल्लाह। दोस्तों वीआईपी बकरा है, गोश्त जिस्म देखें दोस्तों, उसकी खूबसूरती टमाटर चल रहा है कलर का। अगर किसी और के पास ज़ुबैर भाई के बकोल होता तो इसके 1.5 लाख रुपए मूल्य होता, मगर 75,000 में ये बकरा मिल रहा है दोस्तों आपको। मगर पेरेंट का एंड हो गया दोस्तों, यकीन करो ज़ुबैर भाई वाकई ज़ुबैर भाई हैं, जैसा नाम है वही चीज़ लाता है दोस्तों। ये देखें सीना देखें और सेट घुमाए ज़ुबैर भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों यकीन करो एंड हो गया आज, तो समझो ज़ुबैर भाई ने 2024 के एंड का भी एंड कर दिया। तो ये माशाल्लाह देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 75,000 में। अच्छा ये जो नंबर स्क्रीन पे लिखा है उस पर ही रब्ता करें, किसी दोस्त को चाहिए ज़ुबैर भाई जिंदाबाद। तो मज़ीद देखते हैं और शौक यहाँ पे क्या करा रहे हैं जी। दोस्तों तो माशाल्लाह हुस्न के ऊपर हुस्न आ रहा है आज, तो ज़ुबैर भाई ने एंड कर दिया माशाल्लाह माशाल्लाह। 0 साइज में टेढ़े आए हो, वो भी गुलाबी में। अच्छा ज़ुबैर भाई ये खस्सी आंडू है, ये बच्चे माशाल्लाह। इसने अभी एक दांत निकाला है, दूसरा तोड़ा भी नहीं है। ये देखें आपके सामने जी दोस्तों, इसने एक दांत निकाला है माशाल्लाह। जिस्म देखें यार, हड्डी नजर नहीं आ रही, बकरा व्हाइट है माशाल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। दोस्तों अभी तो माशाल्लाह दिन पड़े हैं, ऐसे बनेंगे कि दिल खुश हो जाएगा आप दोस्तों का। माशाल्लाह गुलाबी में देखें दोस्तों, गहनी बच्चे हैं माशाल्लाह, वीआईपी डबल हड्डी में। दोस्तों हड्डी तो बिल्कुल नजर नहीं आ रही, अभी तो टाइम पड़े हैं, 6-7 महीने पड़े हैं और बनने वाली चीज़ है दोस्तों। तो आज ज़ुबैर भाई से पूछते हैं आज ये 2024 के एंड में हमें क्या गिफ्ट दे रहा है और शौकीनों को शौक क्या करा रहा है दोस्तों। भाई ये माशाल्लाह ऐसे बकरे हैं ना माशाल्लाह, खस्सी हुए गुलाबी पॉइंटों में, आंखों में व्हाइट आए थे माशाल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल देखने में यार ऐसी चीजें है ना, इनकी डिमांड लाखों में होनी चाहिए, लेकिन वो ज्यादा पैसे नहीं लूंगा। 1,20,000 के दूंगा दोनों के 1,20,000 दोस्तों यार 1,20,000 का जोड़ा है दोस्तों माशाल्लाह। देर मत करें, पंजाब के दोस्त वीडियो देख रहे हैं, अगर कराची से सिंध से जहाँ से भी मेरी वीडियो नज़र आ रही है, अकाउंट नंबर मंगाएं और पैसे लगाएं दोस्तों, मगर चीज़ का कदर करें दोस्तों। ये वो चीज़ है जो लाने वाले को सलाम और ऐसा चीज़ देने वाले को सलाम होता है दोस्तों। तो जोड़ी के 1,20,000, एक 2 दांत और एक दांत है, एक ने भी एक दांत निकाला है, दूसरा तोड़ा भी नहीं है माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। दोनों भाई हैं, एक ही माँ के बच्चे हैं दोस्तों माशाल्लाह। जोड़ी है दोनों, एक ही घर चले जाए तो बेहतरीन सौदा है दोस्तों। 1,20,000 में जोड़ा है, किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए ज़ुबैर भाई से रब्ता करें। ऐसी चीज़ गवाह नहीं दोस्तों, ये चीज़ बड़ी मुश्किल से मिलती है, मंडियों में तो आती नहीं है दोस्तों, ये लाना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है दोस्तों। ये वो चीज़ है, जोड़ी के 1,20,000 बिल्कुल हिरन की तरह कान वाली चीज़ है दोस्तों माशाल्लाह। 0 साइज़ खूबसूरती चेक करें दोस्तों। जोड़ी के 1,20,000 किसी दोस्त को चाहिए, ज़ुबैर भाई का अकाउंट नंबर मंगाए और पैसे। डिलीवरी फ्री है क्या है? डिलीवरी कराची में फ्री। जी वाह भाई वाह, ज़ुबैर भाई का भाई डिलीवरी फ्री है। तो मज़ीद देखते हैं मज़ीद और शौक क्या होता है यहाँ से। यार ज़ुबैर भाई ये क्या चीज़ लाया आप? कोडू लाया हूँ, कोडू माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। 0 साइज का बछड़े की तरह मुंह वाला कोडू लाया है दोस्तों ज़ुबैर भाई। यार यकीन करो जिस्म देखें इसका, बिल्कुल 0 साइज में दोस्तों। दांतों में खीरा, ये दांतों में भी 4 हो रहा है, खस्सी बकरा माशाल्लाह, पूरा नाइजीरियन के जैसा है। बिल्कुल दोस्तों, जैसे बाहर मुल्क की नस्लें होती है वही क्वालिटी में दोस्तों ज़ुबैर भाई क्वालिटी लाता है दोस्तों, यकीन करो क्वालिटी है। तो डिमांड बताएं दिल खुश हो जाए। डिमांड अख्तर भाई माशाल्लाह ऐसी चीज़ है ना, इसके ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन वो ज़्यादा नहीं लेंगे। बस आप आए हो आपकी मोहब्बत में 40,000 रुपये सिर्फ और सिर्फ। 40,000 खस्सी बकरा माशाल्लाह दोस्तों। चल जाने दो जरा,
40,000 में दोस्तों ये बच्चा मिल रहा है। यकीन करो दोस्तों, आज की क्वालिटी ऐसी है कि बस जो लाने वाले को सलाम होता है वही होता है। माशाल्लाह देखें दोस्तों, बिल्कुल जीरो साइज में और बछड़े की तरह मुंह वाला। यकीन करो ऐसा लग रहा है जैसे गाय के बच्चे का मुंह होता है, वही चीज़ दोस्तों मिल रही है सिर्फ और सिर्फ 40,000 में। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ से शौक और ज़ुबैर भाई क्या करा रहा है। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह एक वीआईपी बच्चे के साथ बकरी आई है, टेडी बकरी पूरी गुलाबी, जिसका बच्चा इंतहाई खूबसूरत, वो भी फीमेल वाइट आंखों में दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, बच्चे का चेहरा देखें, बिल्कुल वीआईपी दोस्तों बच्चा माशाल्लाह पूरा गुलाबी, कोई धब्बा वगैरह नहीं है दोस्तों, वाइट आंखों में। बकरी दांतों में कितने ज़ुबैर भाई? दांतों में बकरी अभी 4 दांत है, 6 की तरफ जा रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बकरी है बिल्कुल माशाल्लाह। यकीन करो दोस्तों, अगर मैं रेट पूछता हूँ ज़ुबैर भाई से, रेट अगर अच्छा बोली तो समझो बच्चे के पैसे हैं दोस्तों, क्योंकि चीज़ क्वालिटी वाली है। बच्चा इसका बड़ा एंटीक है दोस्तों। बच्चा भी वाइट आइज में, बकरी भी पूरी खुरतला गुलाबी है, बच्चा भी खुरतला गुलाबी है। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, जैसा नर लगता है ऐसे ही बच्चे देती है बकरी, मगर बकरी का जवाब नहीं है। खूबसूरती देखें पूरी वाइट है। तो ज़ुबैर भाई इसकी मिठाई ऐसा बताएं कि दिल खुश हो जाए। मिठाई तो माशाल्लाह अख्तर भाई इसकी ज़्यादा आनी चाहिए, लेकिन आप आए हो आपकी मोहब्बत में सिर्फ और सिर्फ 50,000। नहीं यार, 50,000 में गुलाबी पूरी खुरतलक माशाल्लाह बच्ची। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, 50,000 में यकीन करो बच्ची देखें दोस्तों माशाल्लाह वीआईपी क्वालिटी में इसकी बच्ची है दोस्तों। 2 महीने के बाद बच्चों के बच्ची के पैसे तो देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए माँ बच्ची मिलेगी। समझो 25,000 में दोस्तों, 50,000 एक हिसाब लगा लो। यकीन करो अगर मार्केट में होता है ये बच्ची आपको 25-30,000 से कम नहीं मिलती। समझो दोनों 25,000 में पड़ रही, 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो इसके भी पैसे लगाएं, क्योंकि चीज़ क्वालिटी वाली है। तो मज़ीद देखते हैं शौक और यहाँ से क्या हो रहा है। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह यहाँ पे तो प्रिंट के ऊपर प्रिंट मिल रहा है दोस्तों, वीआईपी क्वालिटी में खस्सी बच्चा है दोस्तों माशाल्लाह। प्रिंट देखें दोस्तों यार, यकीन करो। कितने महीने का ज़ुबैर भाई? 8 महीने का बकरा। 8 महीने का बच्चा है माशाल्लाह। कलर देखें दोस्तों, वीआईपी क्वालिटी में बच्चा है दोस्तों। और दूसरी बात ये है कि 2025 की कुर्बानी का है दोस्तों। ये किसी दोस्त को चाहिए, बनने वाली गुंजाइश वाली चीज़ है दोस्तों। तो ये का ज़ुबैर भाई इसका डिमांड, जैसे मैं तारीफ़ कर रहा हूँ, ये वाला काम नहीं होगा। डिमांड वो बताएं, दिल खुश हो जाए। डिमांड हमारे पास मोहब्बत वाली अख्तर भाई, इसके सिर्फ और सिर्फ 32,000 पे। नहीं यार, 32,000 में खस्सी बकरा 2025 की कुर्बानी का वाइट आइज टापरा अबलग। बिल्कुल यार दोस्तों, आज तो रेट भी मुनासिब है। 2024 को एंड में समझो भाई ने ऐसी ऑफर दिया, सिर्फ और सिर्फ 32,000 में खस्सी बच्चा, वो भी हाथ का। तो आइए देखते हैं मजीद और क्या, ज़रा चला के दिखाएं ज़रा। ये देख लें दोस्तों, इधर घुमाएं ज़रा। ये देखें दोस्तों माशा, सिर्फ और सिर्फ 32,000 में। तो मजीद देखते हैं और शौक यहाँ से क्या हो रहा है दोस्तों। जी दोस्तों, तो एक नायाब चीज़ दूसरी आई है, मुंडा बकरा है दोस्तों वीआईपी क्वालिटी में। ये कितने महीने का ज़ुबैर भाई होगा? ये भी 8 महीने का टापरा है माशाल्लाह, पक्का बकरा है माशाल्लाह दोस्तों। 8 महीने का बच्चा है दोस्तों, वीआईपी अबलग प्रिंट में, नायाब कलर में दोस्तों। जिस्म वजूद देखें आप, आपके सामने दोस्तों जिस्म देखें इसका। कुर्बानी में तैयार माल आज निकाल के लाए ज़्यादा माशाल्लाह। न्यू ईयर ऑफर हम लोग देते हैं ऐसे अबलग माल की। अच्छा, हाँ इंशाल्लाह। तो दोस्तों ये माशाल्लाह बोले 2025 में लगने वाली चीज़ है, 0 साइज वाला टेढ़ा है मुंडा। अच्छा, इसकी डिमांड क्या है ज़ुबैर भाई? डिमांड माशाल्लाह ऐसी अबलग बच्चा है, इसकी लाखों की होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं, सिर्फ और सिर्फ 30,000 पे। नहीं यार, 30,000 में मुंडा अबलग माशाल्लाह। दोस्तों 30,000 रुपये में ये वीआईपी कलर में क्वालिटी वाला बच्चा मिल रहा है दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए। अच्छा, ये खस्सी नहीं अभी तक? नहीं, ये खस्सी कराना पड़ेगा। जरा जाने दें इनको, जरा इधर चलें, इधर जाने दें। हाँ, ये देख लें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 30,000 में। तो मजीद देखते हैं, तो देखते हैं मजीद और शौक यहाँ से क्या हो रहा है दोस्तों। ये माशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 30,000। जी दोस्तों, तो 2026 का कलेक्शन भी मौजूद है माशाल्लाह। मुंडा बच्चा वीआईपी झालर वाला, इंतहाई खूबसूरत कलर। कितने मांग का होगा ये? अक्सर वही है, तकरीबन 2 से 2.5 माह का बच्चा है। 2 से 2.5 महीने का दोस्तों। उसके जोड़ का डबल हड्डी का कलर देखो इनका। कलर मैं लाता हूं कलर वाली चीजें, एंटिक चीजें। बिल्कुल बिल्कुल, ज़ुबैर भाई मशहूर भाई बंदा है माशाल्लाह। ये लाता है थोड़ा माल है, मगर चीज़ इसकी क्वालिटी और एक नंबर होती है दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह हर बंदा इसको जानता भी है ज़ुबैर भाई को इंशाल्लाह माशाल्लाह। नाम अच्छा खासा किया है ज़ुबैर भाई ने इस जानवर के अंदर। तो ज़ुबैर भाई इसका डिमांड क्या देने वाली? भाई देने वाले सिर्फ और सिर्फ 27,000 रुपये। 27,000 दोस्तों, 27,000 में बच्चा मिल रहा है मुंडा। 2026 और 2026 की कुर्बानी के लिए कलेक्शन है, किसी दोस्त को चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह। बुनियाद जब तक मजबूत नहीं होगी घर नहीं बनेगा। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, चीजें इनकी माशाल्लाह बच्चे हैं, लेकिन इनके जोड़ देखें माशाल्लाह। अख्तर भाई आपको शौकीन बनने ये चीजें। तो आइए देखते हैं दोस्तों मजीद और शौक यहाँ से क्या हो रहा है। मगर चीज़ का कदर करें, चीज़ के पैसे हैं दोस्तों, चीज़ क्वालिटी है यहाँ पे, क्वालिटी है वाकई। तो आइए देखते हैं दोस्तों तो आज ज़ुबैर भाई के पास एक बरबरे में अबलग बच्चा आया है दोस्तों। ये बरबरे में अबलग कम ही आते हैं दोस्तों, ये कभी इक्का दुक्का कभी आ जाता है दोस्तों। वीआईपी चीना प्रिंट में
माशाल्लाह कलर देखें दोस्तों वीआईपी। अच्छा जुबैर भाई कितने महीने का हो गया ये? अक्सर भाई ये 6 से 7 महीने का है, इसकी मैं गारंटी नहीं दूंगा, कुर्बानी में तैयार होने की, नसीब में हो जाए तो हो जाए। अच्छा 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 हाँ। भाई गारंटी नहीं है, अगर लगे नहीं लगे, मगर 2026 में तो समझो बछड़ा बन जाएगा माशाल्लाह। माशाल्लाह कलर का बादशाह है। बिल्कुल बिल्कुल। ब्रीडिंग के लिए रखे, कोई शौक के लिए रखे, ये चीजें माशाल्लाह ये कलर रखे तो माशाल्लाह उसकी तबीयत ठीक हो जाएगी। डिमांड क्या है? डिमांड माशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 25,000। नहीं यार 25,000 दोस्तों 25,000 में बच्चा बुरा नहीं है दोस्तों। जिसको भी वीडियो नजर आ रही है पैसे लगाए, डिलीवरी भी फ्री है, और क्या चाहिए दोस्तों? सिर्फ और सिर्फ जल्दी है ना, ऑफर साल की ऑफर हम लोग देते हैं बकरों में। आए इधर देखें ओए ओए 2024 का तो एंड कर दिया भाई, एंड का भी एंड कर दिया, सिर्फ और सिर्फ 25,000। वाह जी वाह। देखते हैं और शौक क्या हो रहा है, धमाका हो रहा है, क्या हो रहा है तो बस देखते हैं जी दोस्तों। जुबैर भाई कोडू बच्चे भी ले आया 0 साइज में, वीआईपी कलर में, प्रिंट देखें दोस्तों माशाल्लाह। कानों की देखें, कान देखें बिल्कुल वीआईपी, और बच्चों का कलर देखें। कितने कितने महीने का जुबैर भाई ये? सर भाई ये 3.5 महीने का है, ये 5 महीने का है। ये 5 महीने का, ये 3.5 महीने का। तो ये माशाल्लाह डिमांड भी ऐसा बताना कि बस दोनों एक ही घर में चले जाएं। डिमांड अख्तर भाई बिल्कुल मोहब्बत वाले दोनों के 35,000 नहीं यार जोड़ी के 35। ये ऐसे कोडू है, ये माशाल्लाह टोपीज है यार, लेकिन को एक 35,000 की चीज है भाई 35,000 में जोड़ी। अगर किसी दोस्त को चाहिए तो दोनों 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए। इधर एक एक करके छोड़े जरा, आराम से छोड़ा। हाँ ये देखें कलर देखें दोस्तों माशाल्लाह। कानों की पट्टियाँ देखो बिल्कुल ऊपर हिरन की तरह दोस्तों, खूबसूरती देखें। इसको दोनों तरफ से चश्मा बना हुआ है। इसको ज़रा चलें आगे। दोनों के 35,000 किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी जुबैर भाई से रब्ता करें। बार बार बोल रहा हूँ, स्क्रीन पर जो नंबर लिखा होगा वो जुबैर भाई को, उस पर रब्ता करें। तो मज़ीद देखते हैं और शौक क्या हो रहा है दोस्तों। तो माशाल्लाह हर शौक देखा, तो अभी एंड में बर्बरी का भी शौक हो गया माशाल्लाह। वीआईपी कलर में, चीना मक्की ब्रांड में। कितने महीने का जुबैर भाई ये? अख्तर भाई ये तकरीबन 4 महीने का घास दाना माशाल्लाह खुद शौक से खाता है भाई। घास दाना हर चीज़ खाने वाला, 4 महीने का बच्चा है। तो वीआईपी डिमांड बताएं बस, समझो ये 2025 के लिए कोई दोस्त पालना चाहे तो। सिर्फ 20,000 का अख्तर भाई। नहीं यार बिल्कुल मोहब्बत वाले पैसे दोस्तों, 20,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए। हिरन का बच्चा है समझो, यकीन करो। कान देखें माशाल्लाह, खूबसूरत देखें, प्रिंट देखें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 20,000 में अगर किसी को बीडर बनाना है तो बीडर के लिए भी वीआईपी है माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आइए देखते हैं मज़ीद और शौक क्या है वो दिखाते हैं आपको दोस्तों। तो माशाल्लाह इंतहाई खूबसूरत जोड़ी आई है वीआईपी कामोरियों में माशाल्लाह दोस्तों। एक अजरक प्रिंट में और एक काला प्रिंट में दोस्तों। वीआईपी दर को जाने देखो जुबैर भाई, कितने कितने महीने के होंगे ये? अख्तर भाई ये तकरीबन 3-3 महीने के बच्चे हैं। 3-3 महीने के बच्चे हैं दोस्तों, मगर दोस्तों जवाब नहीं है दोस्तों, वीआईपी क्वालिटी है। अच्छा दोस्तों, अगर ये काले बच्चे जो कामोरी जो निमाश वाले होते हैं, वो अगर आपको निमाश वाली चीज़ देखनी तो दानिश भैंस गोट फार्म पे इसके चैनल पे लगी हुई है निमाश वाली चीज़ें। तो वो आप सर्च करें, दानिश भैंस गोट फार्म सर्च करें, इंशाल्लाह उस पर निमाश वाली चीज़ें लगी हुई है, आपको खुद ही पता पड़ जाएगा ये क्वालिटी कौन सी है। तो जोड़ी का डिमांड क्या है देने वाले? अख्तर भाई वैसे तो 40-40 का एक बच्चा है, लेकिन न्यू ईयर ऑफर है दोनों के 40। दोनों के माशाल्लाह अजरक कामोरी, एक ब्लैक कामोरी। वाह जी वाह दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। 40,000 में जोड़ा है। जो भी दोस्त देख रहा है डिलीवरी भी फ्री है। और क्या चाहिए दोस्तों, ऐसा चीज़ आपको 40,000 20,000 में जोड़ा मिल रहा है दोस्तों माशाल्लाह। देखें दोस्तों, 40,000 में जोड़ा, 20,000 में सिंगल, 40,000 में जोड़ा किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें। तो मज़ीद देखते हैं शौक और यहाँ से क्या हो रहा है। जुबैर भाई ये कौन सी नस्ल है माशाल्लाह? ये माशाल्लाह अब तक 4-5 कलरों में आया है माशाल्लाह। यार यकीन करो दोस्तों, उसके पंजे तो देखो यार, यकीन करो बहुत मोटे पंजों के जैसे कोई बछड़ों के पंजे नजर आ रहे हैं माशाल्लाह। और वीआईपी देखें दोस्तों, कलर देखें दोस्तों, और कलर के पैसे हैं दोस्तों। डिमांड आजकल जो भी चल रही है कलर की चल रही है। कितने महीने का ये? अख्तर भाई 3 महीने का। 3 महीने का बच्चा है। और डिमांड भी ऐसा बताना कि बस ये समझो 2024 के एंड में लोगों का समझो ये धमाका हो जाए बस। सिर्फ 25,000 अख्तर भाई। नहीं यार मोहब्बत वाले पैसे दोस्तों, 25,000 में आपको मिल रहा है, डिलीवरी भी फ्री है दोस्तों। जिस्म देखें यार बच्चे का, यार हड्डी नज़र अभी से ही नहीं आ रही है, वो तो बनने वाला। ज़रा कमर पे हाथ घुमाए जरा, ये देखें दोस्तों क्या बच्चे का चेहरा है, क्या पंजे के माशाल्लाह बच्चे के पंजे देखें दोस्तों। ये देख लें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 25,000 में दम की उठान देखें दोस्तों। हर चीज़ में पूरा है दोस्तों बच्चा माशाल्लाह। एक और बात भी बता दें, हम लोगों ने डिलीवरी इसलिए फ्री नहीं लगाई तो हम लोग बड़ा नफा कर रहे हैं। सही मोहब्बत है हमारी। जी जी जी। बोलते यार शौकीन शौक करे, घर पे पहुंचा के दे, शौकीन आए सफर करे, सर्दी का टाइम में वो नहीं, हमारे पास बंदे हैं पहुंचाने वाले, अल्लाह का शुक्र है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सिर्फ ये मोहब्बत कर रहे हैं। तो माशाल्लाह दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 25,000 में तो वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक आप लोगों का साया आपके बच्चों पर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। अस्सलाम वालेकुम।